तो दोस्तों आज हमारे पास है वीवो का V11 जो वीवो V11 प्रो का छोटा वर्जन है। और आज हम करेंगे इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग और साथ ही साथ देखेंगे ये फ़ोन कैसा है, आपको भी कैसा लगता है। तो इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और साथ ही साथ आप अगर चैनल में नए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि नए नए वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँ जल्दी जल्दी आपको मिलते रहें। तो जैसा कि मेरे पास अभी बॉक्स आ चुका है और देखते हैं बॉक्स के पीछे की तरफ आपको मिलता है यहाँ पे 6 GB का रैम यहाँ पे लिख रहा होगा था, डुअल रियर कैमरा यहाँ पे मिलता है, 25 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है और यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है। और बॉक्स के नीचे आपको यहाँ पे कलर भी मिल जाता है, नेबुला पर्पल कलर का जो है ये मॉडल। और चलिए इस बॉक्स को भी हम खोल लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या हमको मिलता है। बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलता है हम यहाँ पे दिख देते हैं। और वीवो यहाँ पे बॉक्स के अंदर आपको यहाँ सिलिकॉन केस आपको यहाँ पे मिल जाता है। ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप हमारे जो जो डिवाइसेस यहाँ पे आ रहे हैं तो सभी डिवाइस के साथ आपको यहाँ सिलिकॉन केस मिल रहा है। उसके साथ यहाँ पे आपको सिम इजेक्टर टूल मिलता है और यहाँ पे क्विक स्टार्ट गाइड और कुछ वारंटी के पेपर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और इसके साथ आपको यहाँ पे मिलता है IMEI जो स्टिकर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर डिवाइस के साथ IMEI स्टिकर्स भी आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पे एक पावर अडेप्टर है जो कि यहाँ पे फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे 5 वोल्ट 2 एम्पियर और 9 वोल्ट 2 एम्पियर दोनों आउटपुट के साथ यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पे एक नॉर्मल USB टाइप आपको मिल जाती है, जैसे टाइप C केबल आपको नहीं मिलता है, नॉर्मल आपको यहाँ पे USB आपको यहाँ पे मिल जाती है। और यहाँ पे एक हेडफोन जैक मिल जाता है, जैसे हेडफोन आपको मिल जाता है, नॉर्मल हेडफोन है, कोई इन ईयर हेडफोन आपको यहाँ पे मिलता नहीं है। तो बॉक्स कंटेंट आपको यही मिलता है। जैसे तो दोस्तों अभी डिवाइस को हम यहाँ पे बूट कर लेते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे चालू भी हो चुका है। तो देखते हैं कितना टाइम लेता है चालू होने में। और ये हमारा डिवाइस यहाँ पे सेटअप हो चुका है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले कितना अच्छा लग रहा है। यहाँ पे फुल्ली 90% फुल डिस्प्ले यहाँ पे आपको मिल जाता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको जो पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो फ्रंट कैमरा है आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ मिल जाता है। नीचे की तरफ ज़्यादा बेजल्स आपको नहीं मिलते हैं, थोड़ा सा आपको यहाँ पे बेजल आपको मिलता है। और यहाँ पे आपको अच्छी बात है कि वीवो की तरफ से आपको एक ग्लास जो है ग्लास भी आपको मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर। तो आपको आप चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ग्लास अगर लगा सकते हैं। यहाँ पे पीछे की तरफ आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट का कुछ प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि थम्स आपको यहाँ पे लगे हुए मिल रहे हैं। तो आपको मैं दिखा सकता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरा यहाँ पे थम्स का प्रिंट जो है यहाँ पे लग चुके हैं। और चलिए फिर जाते हैं, हमें सेटिंग्स पे जाते हैं और देखते हैं यहाँ पे आपको मिलता क्या है। आपको अगर अबाउट फ़ोन में जाके यहाँ पे फ़ोन टच OS के साथ आपको 8.1 ऑडियो आपको यहाँ पे मिल जाती है। यहाँ पे हम अगर रैम और स्टोरेज पे जाते हैं तो यहाँ पे 64 GB का जो स्टोरेज है आपको यहाँ पे सिर्फ मिलता है, 52 GB अवेलेबल स्पेस मिलता है और 6 GB की रैम है। 6 GB रैम के आपको 3.93 GB का यहाँ पर रैम आपको फिर मिलता है। तो आप यहाँ पे इसको क्लियर कर दे सकते हैं और करके फिर आपको यहाँ से बाहर भी आ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले ऐसा आपको मिलता है। इसके बाद चलते हैं हम कैमरा डिपार्टमेंट में। तो कैमरा कैसा हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे कैमरा अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने खोल लिया है और आपको AI सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे गूगल लेंस का भी सपोर्ट आपको मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे गूगल लेंस का भी ऑप्शन आपको कैमरा के अंदर मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे आपको गूगल लेंस का सपोर्ट मिल जाता है। और यहाँ पे फेस ब्यूटी का ऑप्शन है, पैनोरामा का ऑप्शन है, प्रोफेशनल का ऑप्शन है और यहाँ पे डॉक का भी ऑप्शन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इस तरफ अगर हम आते हैं तो यहाँ पे वीडियोस आपको मिलती है। वीडियोस आपको 720p से सीधा 1080p तक आपको फुल HD पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे एयर स्टिकर्स आपको यहाँ पे स्टिकर्स पे AI पे आपको डाउनलोड करके यहाँ से आप ऐसे फ़ोटोज़ भी ले सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे AI का बहुत ही ज़्यादा ऑप्शंस आपको मिलता है डाउनलोड करने के लिए। तो आप यहाँ से भी डाउनलोड करके इसको ले सकते हैं। साउंड भी आपको दिखा देते हैं कि कैसा इसका साउंड है। तो चलिए सेटिंग्स पे जाते हैं और उसके बाद यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशंस पे और रिंगटोन्स पे जाते हैं। चलिए यहाँ पे रिंगटोन्स पे चेक कर लेते हैं कैसा है।
रिंगटोन काफ़ी हद तक अच्छा है, ज़्यादा लाउड भी नहीं है और ज़्यादा कम भी नहीं है, तो अच्छा है एक रिंगटोन का यहाँ पे आपको मिल जाता है साउंड की तरह से। और चलिए यहाँ पे वीडियोस भी देख लेते हैं कि यहाँ पे वीडियोस कैसे चलता है। साउंड काफ़ी हद तक बहुत ही अच्छा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे साउंड के मामले में कोई यहाँ पे इशू नहीं है। तो चलिए कुछ और एक वीडियो भी देख लेते हैं यहाँ पे इसके साथ साथ। तो आप देख सकते हैं डिस्प्ले काफ़ी हद तक ज़्यादा अच्छा है, आप यहाँ पे फुल डिस्प्ले पे यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं यहाँ पे लॉन्च को अगर यूज़ करना, आपको डिस्प्ले पे जाके यहाँ पे सेटिंग्स को भी चेंज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना अच्छा यहाँ डिस्प्ले आपको यहाँ मिलता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले के मामले में कोई भी आपको यहाँ पे प्रॉब्लम या इशू नहीं आ सकती है। तो आप इसको डिस्प्ले बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का Vivo V11 का जो अनबॉक्सिंग। आपको शायद अच्छा लगा होगा, अगर नहीं अच्छा लगा है तो भी आप यहाँ पे कमेंट करके बता सकते हैं। और इस फ़ोन में आपको कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है आप यहाँ पे कमेंट करके भी बता सकते हैं।